कार का इंजन कैसे चलता है। सीन 1, कार का बाहरी दृश्य। नरेटर वॉइस ओवर। क्या आपने सोचा है कि कार का इंजन कैसे काम करता है? चलो आसान भाषा में समझते हैं। सीन 2, इंजन का कटावे। अंदर का पिस्टन दिखता है। नरेटर, कार का इंजन पेट्रोल या डीजल जलाकर ताकत बनाता है। इसके अंदर एक खास हिस्सा होता है जिसे कहते हैं सिलेंडर। सिलेंडर में एक पिस्टन ऊपर नीचे चलता है। सीन 3, पिस्टन मूवमेंट का एनिमेशन। नरेटर, पिस्टन 4 स्टेप में काम करता है।